أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الحبيب المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والمطمئنين بقلب سليم وأدعو من الله تعالى أن يلهمني الحكمة وفصل الخطاب سیدنا سرکار اعلی حضرت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان قادری بریلوی علیہ الرحمت و رضوان بارگاہ اہل بیت میں بارگاہ حسنین کریمین میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہوئے فرماتے ہیں یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا واہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ سبحان اللہ اور فرماتے ہیں ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک بخاری شریف مسلم شریف وغیرہ کی حدیث پاک ہے کہ سیدنا سرکار امام حسن مجتبی سر سے لے کر سینے تک اور امام حسین سینے سے لے کر پاؤں تک ہو بہو تصویر مصطفیٰ تھے دونوں بھائیوں کو ملا دیا جائے تو منظر مصطفیٰ نگاہوں کے سامنے آ جایا کرتا تھا تو سرکار اعلی حضرت نے فرمایا ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک خط توام میں لکھا ہے یہ دوار کا نور کا اور صاف شکل پاک ہے دونوں کے ملنے سے آیا خط توام میں لکھا ہے یہ دوار کا نور کا اور دوسری جگہ فرماتے ہیں معدوم نہ تھا سائے شاہ ثقلین اس نور کی جلوگاہ تھی ذات حسنین تمثیل نے اس سائے کے دو ٹکڑے کیے آدھے سے حسن بنے اور آدھے سے حسین سبحان اللہ کیا مطلب دنیا جانتی ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کا سایہ نہیں تھا اور صحیح میں نہیں تھا کیونکہ سائے کا سایہ نہ ہوتا ہے نہ سایہ نور کا میں عرض یہ کر رہا تھا سرکار اعلی حضرت کے فرمان کا مطلب یہ ہے کہ میرے آقا علیہ السلام کا سایہ نہیں تھا کیونکہ میرے آقا علیہ السلام میرے اعلی حضرت فرماتے ہیں تو ہے سایہ نور کا ہر عضو ٹکرا نور کا سایہ کا سایہ نہ ہوتا ہے نہ سایہ نور کا تو اعلی حضرت نے فرمایا کہ میرے آقا علیہ السلام کا سایہ امام حسن و حسین ہیں آدھا سایہ امام حسن ہیں آدھا سایہ امام حسین ہیں اور کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے حسین ابن علی اور موت ایسا ہو نہیں سکتا شہید ناز کو نیند آ گئی آغوش خنجر میں
हो सके तो लाइए दोनों जहां मीजान में, मैंने एक सजदा जमीने करबला से ले लिया। ऐ करबला की खाक उस एहसान को न भूल, तड़पी है तुझ पे लाशे जिगर गोशे रसूल। और कौन हुसैन जो दहकती रेत के शोलों पे सोया, वो हुसैन जो जवां बेटे की मैयत पर न रोया, वो हुसैन जिसने अपने खून से दुनिया को धोया, वो हुसैन मर्तबा इस्लाम का जिसने दुबाला कर दिया, खून ने जिसके द्वारों में उजाला कर दिया। वाह। और वकार खूने शहीदान करबला की कसम, यजीद मोर्चा जीता है जंग हारा है। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, आज का मजमा जवान मजमा है। डॉक्टर इकबाल ने कहा है, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। बड़े बड़े उलमा, खुतबा, शोरा का नूरानी काफिला स्टेज पर मौजूद है शहर मुजफ्फरपुर के। मेरी मालूमात के मुताबिक सबसे बुजुर्ग आलिम दीन हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती पीर तरीकत हजरत मुफ्ती शमीमुल कादरी साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आले मौजूद हैं, साबिक सदर मदरसीन दारुल उलूम अलीमिया अनवारुल उलूम। दूसरी जानिब सदर जलसा पीर तरीकत हजरत मौलाना सूफ़ी अनवार अहमद कादरी तेगी मद्दज़िल्लहुल आले भी पूरे जाहो जलाल के साथ सदारत फरमा रहे हैं। तीसरी जानिब पीर तरीकत रहबर शरीयत मेमार कौम मिल्लत हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम हैदर नक्शबंदी मद्दज़िल्लहुल आले भी तशरीफ़ फरमा हैं। और भी उलमाए किराम हैं, हबीबुल्लाह फैजी, जिनको कम से कम 25 साल से हम लोग सुनते आ रहे हैं, और असद इकबाल जो मौजूदा वक्त में हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा चलने वाले शायर, उसके लिए मेरे आधे दर्जन शागिर्द भी स्टेज पर मौजूद हैं। बहुत खुशी हो रही है आप हजरात से मिल करके। थोड़ी देर के लिए मैं आ गया हूँ। अदब व एहतराम के साथ शाने अहले बैत, शाने हुसैन बयान करने के लिए और पैगाम करबला क्या है ये बयान करने के लिए आप इत्मीनान सुकून के साथ तशरीफ़ रखें। और सबसे पहले दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम वालिहिल किराम वबनैहिल करीमैन सईदैन शहीदैन सैयदिना अबी मुहम्मदिनिल हसन व अबी अब्दुल्लाहिल हुसैन وأمهما سيدتنا فاطمة الزهراء وآلهم وابنه الكريم الغوث العظم وآله معين الحق والدين وآله سيدنا الإمام أحمد وآله أمته الكريمة وبارك وسلم। الله تعالى عز وجل قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى। ऐ महबूब अपनी उम्मत में ऐलान फरमा दीजिए कि ऐ लोगों, मैंने जो तुम्हें इस्लाम का नूर अता किया, कुरान खुदा की किताब अता किया, जीने का सलीका बताया, इस खाकदान गीती पर जिंदगी गुजारने का उसूल हमने तुम्हें दिया। तुम जहन्नम के दहकते हुए शोलों में गिर रहे थे, मैं कमर पकड़ पकड़ कर तुम्हें बचा रहा हूं। अगर मैं ना होता, तुम तक इस्लाम का नूर नहीं पहुंचता। अगर रहमतुल्लिल आलमीन बना करके खालिक कायनात ने मुझे मबऊथ ना किया होता तो तुम जहन्नम की अथाह गहराइयों में चले जाते। इसलिए ऐ लोगों, अगर तुम चाहते हो कि मेरे सच्चे वफादार बने रहो, सच्चे वफादार कहलाओ, अगर तुम चाहते हो कि दुनिया और आखिरत में कामयाबियों कामरानी हासिल करो, अगर तुम चाहते हो कि वफादारा ने मुस्तफा में तुम्हारा शुमार इस दुनिया में भी हो, मैदान महशर में भी हो और जन्नत में भी हो, तो तुम्हें मुझसे
कोई बदला और तुमसे मुझको कोई बदला और मुआवजा नहीं चाहिए। मैंने तुम तक इस्लाम पहुंचाने के लिए ताइफ में अपने जिस्म को पत्थरों से लहूलुहान करवाया है, मेरी राह में कांटे बिछाए गए हैं, मुझे दीवाना कहा गया है, जितना मुझे सताया गया ना किसी नबी को सताया गया ना किसी रसूल को सताया गया, मगर इस पर तुमसे कोई बदला और मुआवजा नहीं चाहिए। लेकिन अगर तुम सही मानों में वफादार मुस्तफा कहलाना चाहते हो तो मेरे अकरमा से मोहब्बत रखना, मेरे चारों खुलफा से मोहब्बत रखना, मेरे हसन से मोहब्बत रखना, मेरे हुसैन से मोहब्बत रखना, मेरी फातिमा से भी मोहब्बत रखना, जो मुझसे जितना करीब हो तुमको उनसे मोहब्बत रखना उतना ही ज्यादा जरूरी है। अगर मेरे मुझसे मोहब्बत करने वालों से मेरे अकरबा से मोहब्बत करोगे तुम्हारा शुमार वफादार मुस्तफा में होगा, और मेरे साहब अहले बैत से अदावत रखोगे तो गद्दार मुस्तफा में तुम्हारा शुमार होगा। बात समझना है, तो हम अहले सुन्नत सहाबा वाले भी हैं, अहले बैत वाले भी हैं। आजकल कुछ कम अक्ल और कम इल्म, बल्कि नाकसुल अक्ल कह लीजिए, लोग सहाबा और अहले बैत में तफरीक कर रहे हैं। जिहालत की इंतहा है। खारजी अहले बैत के दुश्मन, राफजी और शिया सहाबा के दुश्मन। हम सुन्नियों की पहचान सरकारे आला हजरत ने क्या बयान फरमाई, हम अहले बैत वाले भी हैं, हम सहाबा वाले भी हैं, और ये पहचान हमें हमारे आका अलैहिस्सलात वस्सलाम ने अता फरमाई। मुसनद इमाम अहमद हंबल की हदीस पाक है, अन अबी दर्रिन रदी अल्लाह ताला ने काल वहु आखदुम बिबाबिल काबा अला इन मिस्ल अहल बैती फीकुम مثل سفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها هلك। इमाम अहमद हंबल अपनी किताब में हदीस शरीफ नकल फरमाते हैं कि हजरत अबू जर जैसे जलील कद्र सहाबी रसूल ने काबा शरीफ के पास काबा शरीफ के दीवार को पकड़ करके सहाबा किराम के मजमे में अवाम के मजमे में बयान फरमा रहे हैं, ताकि किसी को शुभा ना हो कि जो अबू जर कह रहे हैं उसकी हक्कानियत कितनी मुसल्लम है। हजरत अबू जर बाबे काबा को पकड़कर फरमा रहे हैं कि ऐ लोगो, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है कि बेशक मेरे अहले बैत की मिसाल नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की तरह है, कि जब तूफान नूह आया था सारी दुनिया डूब गई थी, उस वक्त नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के अलावा कोई पनाहगाह नहीं थी, जो कश्ती में सवार थे वही बचे थे, बाकी सब लोग हिलाक हो गए थे। ऐसे ही मेरे अहले बैत की मिसाल है कि मेरे बाद ता कयामत जो मेरे अहले बैत से मोहब्बत रखने वाला होगा, अकीदत रखने वाला होगा, ताल्लुक रखने वाला होगा, उनके नक्शे कदम पर चलने वाला होगा, वही नजात पाएगा। जो मेरे अहले बैत को छोड़ देगा वह हिलाक और तबाह बर्बाद हो जाए। तो अहले बैत हमारी पहचान है और सहाबा भी मेरी हमारी पहचान है। मेरे आका अलैहिस्सलात व सलाम ने फरमाया, असहाबी कन नजूम बे अय्यहिम इख्तदैतुम इह्तदैतुम, मेरे सहाबा आसमान के सितारों की तरह हैं, तुम जिनकी इक्तदा करोगे कामयाब हो जाओगे, मंजिल मकसूद तक पहुंच जाओगे। पुराने जमाने में जब लोग समंदर में सफर करते थे तो आसमान के सितारों को देख करके मंजिल का पता लगाते थे, उस वक्त कोई कुतुब नमा नहीं था, कोई बताने वाला नहीं था, आसमान के सितारों को देखकर जान लेते थे कि हमें पूरब जाना है या पश्चिम जाना है, उत्तर जाना है या दक्षिण जाना है। तो समंदर पार करने के लिए कश्ती की भी जरूरत थी, कश्ती ना हो तो कुछ जहाज ना हो तो कोई समंदर को पार नहीं कर सकता, और सही रास्ते पर चलने के लिए आसमान के सितारों की भी जरूरत थी। आसमान के सितारों से रहनुमाई हासिल किए बगैर कोई सही रास्ते पर चल नहीं सकता था। मेरे आला हजरत ने दोनों को जमा फरमा दिया। हम सुन्नियों की पहचान बता
دی کہ ہم اہل سنت و جماعت رضوی حضرات صحابہ سے بھی محبت رکھتے ہیں، اہل بیت سے بھی محبت رکھتے ہیں، صحابہ سے ہم رہنمائی حاصل کر رہے ہیں، ہدایت کا راستہ پکا پتہ لگا رہے ہیں اور اہل بیت کی کشتی پر سوار ہے۔ اس لیے ہمارے امام فرماتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عترت رسول اللہ۔ واہ سبحان اللہ۔ تو جو اہل بیت کی محبت میں صحابہ کو چھوڑ دے وہ رافضی ہے، اور جو اہل بیت سے عداوت رکھے وہ خارجی ہے۔ ہم سنی دونوں سے محبت رکھتے ہیں، دونوں سے عداوت رکھتے ہیں، دونوں سے محبت رکھتے ہیں، دونوں سے عقیدت رکھتے ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہی ہماری پہچان ہے، اور میرے حسین، میرے حسن و حسین کی تو یہ شان ہے کہ حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے جسم اقدس کے ٹکڑے ہیں۔ یہ قرآن پاک سے ثابت ہے، قرآن کہتا ہے وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا۔ کچھ لوگوں نے کہا قالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، یہودی کہتے ہیں کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں نعوذ باللہ، عیسائی کرسچن کہتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، کفار مشرکین مکہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ میرا بیٹا بیٹی قرار دے کر کے میرا جز قرار دے رہے ہیں، میرا ٹکڑا قرار دے رہے ہیں۔ پتہ چلا اولاد ماں باپ کا جز ہوتی ہے، ٹکڑا ہوتی ہے۔ اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ اولاد اگر ماں باپ کو ہٹا دیا جائے تو اولاد کا اپنا کچھ بچتا ہی نہیں ہے۔ حکما بھی کہتے ہیں کہ انسان کی ہڈی بنتی ہے باپ سے، گوشت ماں سے، یہی دونوں مل کر کے انسان کا جسم تیار ہوتا ہے۔ تو ہر انسان کے وجود پر آدھا احسان ماں کا ہے اور آدھا احسان باپ کا ہے، اپنا کچھ بچتا ہی نہیں ہے۔ اس لیے جس نے ماں باپ کو راضی کر لیا وہی جنت میں جائے گا، اور جس کے ماں باپ اس سے راضی نہیں ہے اس کے لیے جنت کا مین گیٹ ہی بند کر دیا جائے۔ تو اولاد ماں باپ کا جز ہوتی ہے۔ میرے حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حقیقتاً میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں ہے، احادیث سے بھی اس کا ثبوت ہے، اور خود آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے۔ حضرت ام الفضل جو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ ہیں، انہوں نے ایک بار خواب دیکھا، ایسا خواب دیکھا کہ خواب دیکھ کر گھبرا گئیں، دوڑتی ہوئی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پہنچی، کہنے لگی یا رسول اللہ میں نے بڑا بھیانک خواب دیکھا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا چچی جان بیان تو کیجئے، کیا خواب دیکھا ہے؟ کہا نہیں میں گھبرا گئی ہوں، بڑا بھیانک خواب ہے۔ کہا کیا خواب ہے بیان تو کیجئے، تب تو میں تعبیر بتاؤں گا۔ حضرت ام الفضل نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے خواب میں دیکھا کہ آپ کے جسم مبارک سے ایک ٹکڑا کٹ کر کے میری گود میں آ گیا۔ میرے آقا مسکرانے لگے، ارشاد فرمایا یہ تو بڑا اچھا خواب ہے، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ حسین یہ علی کے گھر میں، فاطمہ کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوگا جو آپ کی گود میں آئے۔ پھر امام حسین پیدا ہوئے، حضرت ام الفضل فرماتی ہیں کہ میری گود میں آئے تو میں نے سمجھ لیا یہی میرے خواب کی تعبیر ہے، یہی تعبیر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی تھی۔ تو کہنا یہ ہے خواب میں دکھلایا گیا کہ امام حسین میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم پاک کے ایک ٹکڑا ہے۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ جس چیز اس کو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے نسبت ہو جائے اس کی شان بلند ہو جائے۔ تو جو سراپا میرے آقا کے جسم پاک کے ٹکڑے ہیں ان کی شان کا عالم کیا ہوگا، ان کے مرتبے کا عالم کیا ہوگا۔ ارے میرے آقا کی بات تو بہت بڑی بات ہے۔ اللہ کی ایک ولیہ حضرت حاجرہ نے صفا مروہ پہ دوڑ لگائی، ان کے مقدس قدم، ایک ولیہ کے مقدس قدم جس پہاڑ سے لگ گئے
अल्लाह ताला ने फरमाया इन सफा वल मरवत मिन शायरिल्लाह, सफा मरवा अल्लाह की निशानी है। जब एक वलिया के कदम से जो पहाड़ लग जाए वो अल्लाह की निशानी हो जाए, तो जो मेरे आका के जिस्म मुबारक के टुकड़े हैं उनकी शान का आलम क्या होगा, उनके मकाम मर्तबे का आलम क्या होगा। और मेरे आका अलैहिस्सलाम के सच्चे वारिस हैं हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा, एक बार दोनों शहजादों को अपने गोद में लेकर के आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में तशरीफ लाती हैं। एक तरफ इमाम हसन हैं, एक तरफ इमाम हुसैन हैं। अर्ज करती हैं अब्बा जान अपनी वरासत में से कुछ हिस्सा इन दोनों को अता फरमा दीजिए। मेरे आका ने फरमाया हम दीनार और दिरहम का वारिस नहीं बनाते, अम्मल हसन फलहू हैबती व सुहदती व अम्मल हुसैन फलहू जुरअती व जूदी। हसन मेरी हैबत और सरदारी का वारिस होगा, हुसैन मेरी जुरअत और सखावत का वारिस होगा। जो हैबत, जो रोबो दबदबा, जो सरदारी की सलाहियत अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है, मेरे सदके में मेरे हसन को अता फरमाएगा। और जो हिम्मत और जुरअत अल्लाह सखावत अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाई है, मेरे सदके में वही जुरअत और हिम्मत अल्लाह ताला हुसैन को अता फरमाए। इसलिए दुनिया ने देख लिया कि जब यजीद पलीद ने ऐलान खिलाफत किया, जबरदस्ती खलीफा बन बैठा, अमीरुल मोमिनीन बन गया, उस वक्त सैकड़ों हजारों सहाबाए किराम मौजूद थे, आलम इस्लाम में लाखों करोड़ों मुसलमानों की तादाद थी, लेकिन सबसे पहले यजीद पलीद के खिलाफ आलम बगावत बुलंद करने वाले सरकार इमाम हुसैन अला जद्दही व अलैहिस सलाम है। और दुनिया ने देखा कि 150 अफराद के साथ 22,000 के लश्कर जर्रार से मुकाबला करने के लिए मैदान में पहुंच गए। मैं पूछना चाहता हूं आज दुनिया में 200 करोड़ से ज्यादा मुसलमानों की तादाद है, अगर सारे मुसलमानों के हिम्मत और जुरात को मिला दिया जाए तो भी इमाम हुसैन की जुरात के मुकाबले में कुछ नहीं है। जरा देखिए मैदान के मैदान कर्बोबला है, एक तरफ 22,000 का लश्कर जर्रार है, दूसरी तरफ 72 जानिसार या 150 जानिसारों के साथ इमाम हुसैन मैदान कर्बोबला में है। नहर फरात का पानी बंद कर दिया गया, खाना बंद कर दिया गया और चारों तरफ से नाकाबंदी कर दी गई है, कहीं जाने की इजाजत नहीं है, नहर फरात से पानी लेने की इजाजत नहीं है। बात क्या थी? बात सिर्फ इतनी थी कि यजीद को अमीरुल मोमिनीन मान लीजिए, यजीद को खलीफा मान लीजिए, अगर आजकल के हम जैसे बुजदिलों का जमाना होता तो कोई मसला ही नहीं होता। लोग कदर ये भी कोई बात है, कोई जितना खराब आदमी हो सब मानना है तो हम कैसे नहीं मानेंगे। आज तो बुजदिलों का जमाना है और यही हमारी तबाही और बर्बादी का सबब भी है, मगर कुर्बान जाइए इमाम हुसैन मेरे आका अलैहिस्सलाम की जुरात के वारिस हैं, हिम्मत के वारिस हैं। ऐसी जुरत की मिसाल पूरी तारीख आलम में आपको नहीं मिलेगी कि 22,000 के लश्कर जर्रार से मुकाबले के लिए 72 या 150 जानिसारों के साथ इमाम हुसैन मैदान कर्बोबला में है। मालूम है शहीद हो जाना है, जान चली जाएगी, जितने भाई साथ में हैं वो भी शहीद होंगे, भांजे शहीद होंगे, भतीजे शहीद होंगे, बेटे शहीद होंगे, और उस आलम में 3 दिन के भूख और प्यास के आलम में मैदान कर्बोबला में तपती हुई रेत पर गर्मी के सख्त मौसम में, सख्त गर्मी के आलम में इमाम हुसैन पीठ फेरने के लिए तैयार नहीं हैं। उनके मानने वाले भी कैसे थे? रात में इमाम हुसैन ने सारे साथियों को जमा किया और फरमाया कि ऐ लोगों, मुझे यजीद को और यजीदियों को सिर्फ मेरी तलाश है, मेरे बाद वो किसी को तलाश नहीं करेंगे, इसलिए आप लोग एक एक ऊँट लीजिए और रात के अंधेरे में चले जाइए, मेरी तरफ से पूरी इजाजत है, मुझे कोई शिकायत नहीं होगी, आप लोग अपनी जान कुर्बान मत कीजिए, यजीदी मुझे शहीद करें
करेंगे, उसके बाद किसी को तलाश नहीं करेंगे, और मेरे घर वालों को भी ले जाइए, मेरे साथ जान मत दीजिए, लेकिन कुर्बान जाइए। इमाम हुसैन के मानने वाले कैसे थे? आज हमारा आलम यह है कि कौम मिल्लत के लिए किसी को आवाज दिया जाए तो कोई आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं। हम पर जुल्म सितम की बेइंतहा बारिश हो रही है, कोई आवाज उठाने के लिए तैयार नहीं। सबको यही फिक्र है, हम आगे बढ़ेंगे हम फंस जाएंगे, हम क्यों जाए जालिम से टकराने के लिए? इतने लोग हैं, इतने कोई नहीं बढ़ रहा है, तो हम क्यों बढ़ने जाएं? गुंडों की हुकूमत है, जालिमो जाबिर की हुकूमत है, शरीयत पर हमला हो रहा है, कुरान पर हमला हो रहा है, हमारे आका अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखियां हो रही है, मगर हमारा खून खुश्क हो चुका है, हमारे अंदर मिली जज्बा बाकी नहीं रह गया है। जलसा कराना आसान है, चंद दिन लाठी लेकर या हुसैन कर लेना आसान है, ताशा और डंका बजाने ला आसान है, लेकिन हुसैनियत के मुताबिक जिंदगी गुजार करके इमाम हुसैन को मिशन को आगे बढ़ाना आसान नहीं है। शरीक गम नहीं कोई, शरीक जश्न हजार, हुसैन आज भी तन्हा है करबला की तरह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह। मैं कहना चाहता हूं बात क्या थी, यजीद भी कलमा पढ़ने वाला था, रिश्तेदार में भाई लगता था, कोई काफिर और मुशरिक का अलल ऐलान था नहीं, उधर भी अजाने हो रही थी, नमाजें हो रही थी। बात सिर्फ इतनी थी कि जिस मनसब पे का वो दावा कर रहा है वो उसके लायक नहीं है, अमीरुल मोमिनीन मुसलमानों का पेशवा बनने के लायक नहीं है, सारे मुसलमानों का सबसे बड़ा अमीर बनने के लायक नहीं है। इतनी सी छोटी बात के लिए इमाम हुसैन मैदान करबला में है, भूख बर्दाश्त कर रहे हैं, प्यास बर्दाश्त कर रहे हैं, भाइयों की शहादत बर्दाश्त कर रहे हैं, भांजों की शहादत बर्दाश्त कर रहे हैं, भतीजों की शहादत बर्दाश्त कर रहे हैं, बेटों की शहादत बर्दाश्त कर रहे हैं, अपने जिस्मे मुबारक पर 150 जख्म खा करके अपने खून का एक एक कतरा इस्लाम की के शजर की आबियारी के लिए बहाकर दुनिया से जा रहे हैं, और कयामत तक पैदा होने वाले अपने नाना जान की उम्मत को यह सबक दे रहे हैं कि कोई फिरौन पैदा हो तो मूसा बल मुकाबिल में आसा हो हाथ में और आस्ती में हो यह दे पैसा। और मैं ये नौजवानों का मजमा है, मैं करबला के नौजवानों को आपके निगाहों के सामने लाना चाहता हूं। बड़ी खुशी की बात है आज हमारी मिल्लत के नशेरी नौजवान, गजेरी नौजवान, शराबी नौजवान, आवारा गर्दी करने वाले नौजवान, मोबाइल और टीवी के स्क्रीन पर गंदे गंदे वीडियो देखने वाले नौजवान, नमाज से दूर, इबादत से दूर, बंदगी से दूर, सजदों से दूर, न दीन का इल्म है न दुनिया का सही से इल्म है, आवारा गर्दी में जिंदगी गुजर रही है। अरे आप में कोई अली अकबर कहां से आ जाएगा, कोई कासिम इब्ने हसन कहां से आ जाएंगे, कोई औनो मोहम्मद कहां से आ जाएंगे? औनो मोहम्मद और कासिम, अली अकबर और अली असगर, अली औसत वहां होते हैं जहां बाप भी सजदे में होता है, माँ भी सजदे में होती है, जहां कुरान पढ़ते हुए बचपना गुजरता है, तहज्जुद में जवानी गुजरती है, और शराफत और दीनदारी परहेजगारी के साथ जिसकी जवानी गुजरती है उसकी रगों में अली अकबर जैसा खून होता है, इमाम कासिम जैसा खून होता है। आज हमारे आसपास में हमारे दुश्मन आके नारा लगा दे, चैलेंज दे दे, हम तमाशाई बनकर देखते रहते हैं, हम आगे बढ़ेंगे कहीं हम ही न खत्म हो जाए, कहीं हम न फंस जाए। मुसलमानों, ये इस्लाम की पहचान नहीं है, मुसलमानों की पहचान नहीं है। बुजदिली से मेरे आका अलैहिस्सलाम ने पनाह मांगने का हुक्म दिया, हदीस पाक में है, ऐ मुसलमानों दुआ किया करो, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊदु बिका मिनल हम वल हुज्न व आऊदु बिका मिनल अज्ज वल कस्र व आऊदु बिका मिनल जुबन वल बुखल। तो जुबन, बुजदिली से मेरे आका ने फरमाया पनाह मांगो,
बुजदिली को इज्जत नहीं मिलती है, अजमत में नहीं मिलती है, शान और शौकत नहीं मिलती है। आज मिल्लत के नौजवान को देख लीजिए और मैदान करबला के उस नौजवान को भी निगाहों के सामने लाइए जिसे दुनिया कासिम इब्ने हसन के नाम से याद करती है। इमाम कासिम इमाम हुसैन की बारगाह में आते हैं, अर्ज करते हैं चचा जान मुझे मैदान में जाने की इजाजत दी जाए। इमाम हुसैन फरमाते हैं तुम मेरे भाई भाई की निशानी हो, तुम्हें मैं कैसे मैदान में जाने की इजाजत दे दूं। इमाम हुसैन जिद कर रहे हैं, जान देने के लिए जिद कर रहे हैं, इस्लाम के लिए सर कटाने के लिए जिद कर रहे हैं, और आज के मोबाइल नौजवान किस लिए जिद करते हैं? एंड्रॉयड मोबाइल खरीदने के लिए और एक से एक मोबाइल खरीदने के लिए, पॉकेट गर्म करने के लिए, नशा के लिए, पैसे के लिए, आवारागर्दी के लिए, इश्कबाजी में जिद करते हुए नजर आ रहे हैं। इमाम कासिम को आखिर में इजाजत मिल जाती है सर कटाने की इजाजत लेकर के मैदान करबला में आते हैं, आवाज लगाते हैं हल में मुबारिस है कोई जो मेरा मुकाबला करने के लिए आए। यजीदी फौज का कमांडर इन चीफ अब्र इब्ने साद कहता है अरसक नामी पहलवान से जाओ कासिम का मुकाबला करो। अरसक पहलवान कहता है मेरी बहादुरी का डंका पूरे इराक में बज रहा है, मैं एक 18 साल के लड़के से लड़ने के लिए जाऊं दुनिया क्या कहेगी। फिमा में अम्र इब्ने साद कहता है तुम्हें मालूम नहीं 18 साल के हैं तो क्या हुआ, ये शेर खुदा के शेर हैं, इनको हकीर मत समझना। ये अरसक नामी पहलवान कहता है मैं अपने बेटे को भेजता हूँ, वो जाएगा इमाम कासिम का सर काट करके लाएगा। एक बेटे को भेजता है कुर्बान जाइए शेर खुदा के शेर पर, 18 साल के जवान हैं, 3 दिन के भूखे और प्यासे हैं, लेकिन चंद मिनट में अरसक पहलवान के बेटे का सर तन से जुदा कर देते हैं। दूसरा भाई आता है वो भी जहन्नम रसीद होता है, तीसरा आता है वो भी जहन्नम रसीद होता है, चौथा आता है वो भी जहन्नम रसीद होता है, लास्ट में बाप आता है। इमाम हुसैन सारा मंजर देख रहे हैं कि यजीदी फौज का सबसे बड़ा पहलवान मेरे 18 साल के भतीजे से मुकाबले के लिए आ रहा है। इमाम हुसैन गर्म रेत पर सजदा करते हैं, ए अल्लाह मेरे भतीजे की आबरू रख लेना, जालिमों का सबसे बड़ा पहलवान मेरे भूखे प्यासे भतीजे का मुकाबला करने के लिए आ रहा है। उधर इमाम हुसैन सजदे में दुआ कर रहे हैं, इधर इमाम कासिम आवाज देते हैं चचा जान सजदे से सर उठाइए, ये हैदर की तलवार चमकी है, ये जालिम की लाश तड़पती हुई नजर आ रही है। अपने समाज में तलाश कर लीजिए है कोई ऐसा मिल्लत का जवान जो कौम मिल्लत के लिए कुर्बानी देने के लिए, कौम मिल्लत की सरबुलंदी के लिए और अपनी जान की परवाह न करते हुए कौम मिल्लत की फलाह तरक्की के लिए आगे बढ़े, तलाश करने से भी नहीं मिलेगा। अरे घर खुदा के घर को बुतखाना बना दिया जाता है, हम लोगों पे कोई असर ही नहीं पड़ता है, तो हमारा जज्बा क्या रह गया है, कैसा ईमान है हमारे अंदर, कैसा इस्लाम है हमारे अंदर। इमाम हुसैन की बारगाह में इमाम कासिम आते हैं, अर्ज करते हैं चचा जान थोड़ा सा पानी मिल जाए तो इन यजीदियों को मैं तन्हा देख लूंगा। इमाम हुसैन फरमाते हैं मेरे प्यारे भतीजे कौसर सलसबील का जाम लेकर नाना जान हमारा इंतजार कर रहे हैं, आज हमें अपने नाजान जान के हाथ से कौसर सलसबील का जाम पीना है। इमाम कासिम दोबारा मैदान में आते हैं, आवाज लगाते हैं हल में मुबारिस है कोई जो मेरा मुकाबला करने के लिए आए। इमाम कासिम की हैबत 18 साल के उस नौजवान की हैबत यजीदी फौज पर ऐसी छा जाती है कि कोई सामने आकर मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं है। यजीदी फौज का कमांडर कहता है चारों तरफ से हमला कर दो, कुर्बान चाहिए शेर खुदा के शेर पर, तन्हा है, चारों तरफ से हमले हो रहे हैं, तन्हा यजीदियों का मुकाबला करते हैं और यजीदियों को सामने से भागने के लिए मजबूर कर देते हैं। और फिर यजीदी फौज का कमांडर कहता है तीर चलाओ जिस जख्मों से चूर चूर हो जाता है। इमाम कासिम घोड़े से जमीन पर आते हैं, आवाज लगाते हैं या अबता अदरक नहीं चचा जान भतीजे की खबर लीजिए। इमाम हुसैन मैदान में जाते हैं 18 साल के
खदीजे की लाश लेकर के आते हैं, खेमे में रखते हैं, लेकिन आंखों से आंसू जारी नहीं है। अल्लाह ताला अज़्ज़ोजल से कोई शिकवा शिकायत नहीं है, दुआ भी नहीं कर रहे हैं, अल्लाह मुझे बचा ले, मेरे घर वालों को बचा ले, दुआ भी करने के लिए तैयार नहीं। 18 साल के करियल जवानी वाले अली अकबर इमाम हुसैन के बड़े शहजादे मैदान में आते हैं, पूरा खानदान शहीद हो चुका है, इमाम जैनुल आबिदीन आबिदे बीमार बचे हैं, अली अकबर बचे हैं, अली अकबर मैदान में आ रहे हैं। इमाम हुसैन फरमाते हैं, तुम मेरी निशानी हो, मेरे बड़े शहजादे हो, तुम्हें मैदान में जाने की इजाजत कैसे दूं? अली अकबर कहते हैं, जरा देखिए कैसा जज्बा था कि मेरे सामने मेरा बाप शहीद हो, ये मैं गवारा नहीं कर सकता, पहले मैं शहादत का जाम नोश करूंगा, उसके बाद मेरे बाप की बारी आएगी। अली अकबर मैदान में आते हैं, कितनी यजीदियों को जहन्नम रसीद कर देते हैं, यहां तक कि कोई यजीदी सामने आने के लिए तैयार नहीं होता। इमाम हुसैन की बारगाह में आते हैं, अर्ज करते हैं, अब्बा जान थोड़ा सा पानी मिल जाए तो मैं इन यजीदियों से तन्हा निमट लूंगा। इमाम हुसैन फरमाते हैं, कौसर सलसबील का जाम लेकर नाना जान हमारा इंतजार कर रहे हैं, मेरे प्यारे शहजादे तू मेरी जबान चूस ले, तुझे कुछ सुकून मिल जाएगा। 56 साल के बाप 18 साल 20 साल के बेटे को अपनी मुकद्दस जबान मुंह में डाल देते हैं, अली अकबर चूस लेते हैं, थोड़ा सुकून मिलता है। मैदान में आते हैं, आवाज लगाते हैं, हल में मुबारिज है कोई जो मेरा मुकाबला करे? कोई सामने आने की जुरत नहीं करता, जो आता है जहन्नम रसीद होता है। जिस तरफ रुक करते हैं, कुश्तों के पुश्ते लगाते हुए नजर आते हैं, आखिर में जिस्म जख्मों से चूर हो जाता है, घोड़े से जमीन पर आते हैं, आवाज लगाते हैं, या अबता अदरिकनी, अब्बा जान अपने बेटे की खबर लीजिए। इमाम हुसैन मैदान में पहुंचते हैं तो देखते हैं कि मेरे करियल जवानी वाले 18 साल के अली अकबर के जिस्म पर यजीदियों ने घोड़े तोड़ाए हैं और पसलियां टूट फूट का शिकार हो गई है। कुर्बान चाहिए जज्बे हुसैनी पर कि जर्रा बराबर गम नहीं है, आंखों से आंसू जारी नहीं है, बेसब्री का इजहार नहीं है। अपने नौजवान बेटे की लाश को अपने हाथों उठाकर खेमे में लाते हैं, बहन से कहते हैं, मेरी प्यारी बहन, तेरे भतीजे की भी कुर्बानी अल्लाह ताला ने कबूल फरमा ली है। तारीख के और आग शाहिद अगदर है, एक बात के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, सामने बेटा शहीद हो रहा है लेकिन कोई असर नहीं पड़ रहा है। जान रहे हैं कि सब कुछ इन सलाती नुसुकी व महयाय व माती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, जो अल्लाह वाले होते हैं उनकी नमाज, उनकी इबादतें, उनकी कुर्बानियां, उनकी जिंदगी और मौत सब अल्लाह रब्बिल आलमीन के लिए होती है। मैदान करबला में इमाम हुसैन ने एक बार भी ये दुआ नहीं की, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, हमें बचा ले। मदद के लिए भी बहुत सारे आए, हवा का मुवक्किल आया, लेकिन इमाम हुसैन ने कहा मुझे तेरे मदद की जरूरत नहीं। जिन्नातों का सरदार आया, कहा हुजूर हुक्म दीजिए, सारी यजीदियों खत्म कर देंगे। इमाम हुसैन ने फरमाया नहीं, अगर इमाम हुसैन जमीन को हुक्म देते, जमीन फट जाती, सारी यजीदी उसमें धस जाते। मेरे इमाम हुसैन की वो शान थी, वो मकाम था, लेकिन इमाम हुसैन को कयामत तक पैदा होने वाले नाना जान की उम्मत को यह सबक पढ़ाना था कि आईने जवा मरता हक गोई व बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रुबाही, मर जाएंगे मिट जाएंगे ऐ दोस्त, मगर हम सर जुल्म की चौखट पे कभी खम न करेंगे। मेरे मिल्लत के नौजवानों, अगर हम चाहते हैं कि हमारे अंदर भी इमाम हुसैन के शहजादों जैसा जज्बा पैदा हो जाए, इमाम कासिम जैसा जज्बा पैदा हो जाए, और मोहम्मद जैसा जज्बा पैदा हो जाए, अली अकबर और अली औसत जैसा जज्बा पैदा हो जाए, इमाम हुसैन के भाइयों जैसा जज्बा पैदा हो जाए, तो हमें नमाज की पाबंदी करनी पड़ेगी, शरीयत की पाबंदी करनी पड़ेगी, तिलावत कुरान पाक की पाबंदी करनी पड़ेगी, दीन का इल्म हासिल करना होगा, सुन्नत मुस्तफा के सांचे में अपनी जिंदगी को ढालना होगा, नशा से तौबा करना होगा, आवारगी से तौबा करना होगा, दयानतदारी और शराफत को इख्तियार करना होगा। जब हमारे अंदर जितना परसेंट दीन और इस्लाम होगा,
हमारे अंदर उतने ही ज्यादा दीन का जज्बा होगा, वरना बुराई बेहयाई में जो लोग डूब जाते हैं उनके जज्बात मर जाते हैं। आज मुसलमानों का यही हाल है, यही हाल है, यही वजह है कि सारी दुनिया से, सारी दुनिया जिस कौम से डरा करती थी, आज वो कौम सारी दुनिया से डर रही है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक जमाना ऐसा आएगा कि दुनिया की सारी कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी, सब तुम्हें अपना शिकार बनाएंगी और तुम्हारी कोई अहमियत नहीं होगी, तुम्हारी कोई कुव्वत नहीं होगी। सहाबे किराम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह वजह क्या होगी, क्या हमारी तादाद बहुत कम होगी? मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारी तादाद बहुत होगी लेकिन तुम्हारे अंदर वहन आ जाएगा। सहाबा किराम ने पूछा, या रसूलल्लाह ये वहन क्या है? फरमाया, दुनिया की मोहब्बत और मौत का डर, शराब से मोहब्बत, जुआ से मोहब्बत, आवारा गर्दी से मोहब्बत, ऐशो इशरत से मोहब्बत, लार जुआ खेलने से मोहब्बत, आवारा के बुराइयों बेहयाइयों से मोहब्बत, माल कमाने से, ऐशो इशरत करने से और आवारगी की जिंदगी गुजारने से मोहब्बत होगी। और दिल में सोचोगे हम आगे बढ़ेंगे तो मर जाएंगे, फंस जाएंगे, यही वजह है कि तुम्हें सब मारेंगे। अरे लड़कर मरोगे तो इज्जत की मौत मरोगे, हुसैनियों की सी मौत होगी, और पीठ पर गोली खा करके मरोगे तो ये बुजदिलों की मौत होगी। और इसीलिए टीपू सुल्तान ने कहा था, शेर की एक जिंदगी गीदड़ की हजार साल जिंदगी से बेहतर है। तो मेरे बुजुर्ग और दोस्तों, सच्चे हुसैनी हम तब बनेंगे जब हुसैनी किरदार को अपनाएंगे, शहदाए करबला के किरदार को अपनाएंगे और उनके उसूल के सांचे में जिंदगी गुजारेंगे, तभी हमारी जिंदगी कामयाब होगी। और सिर्फ जलसा कर लेने से, जलसा बहुत अच्छी चीज़ है, इमाम हुसैन की याद मनाना ये सरासर इबादत है, हमारा एक एक लम्हा इबादत में शुमार हो रहा है। मेरे कहने का ये मतलब नहीं कि जलसा मत कीजिए, कीजिए जलसा, लेकिन साथ में मैदान करबला का जो सबक है उस सबक को भी लीजिए, उसको अपनी जिंदगी में नाफिज कीजिए हुसैनियत को, तब सही मानों में इमाम हुसैन फख्र करेंगे कि मेरे सच्चे जानिसार हैं, मेरे चाहने हैं, चाहने वाले हैं और मानने वाले हैं। अल्लाह ताला हम और आप सबको सच्चा हुसैनी बनाए, हुसैनी किरदारो अमल को, हुसैनी सीरत को, हुसैनी मिशन को अपनाने की तौफीक अदा फरमाए। वाखर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल ज़म्बि व अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।